नहीं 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। करेजा हो तो काहे रिसिया जात। अबे साले, तू टेंशन मत ले। अच्छा काल हम स्कूले आवे से पहले ठीक है। एक बोरिया गेहूं बेच के और तुम्हारे भी देखो बढ़िया से गिफ्ट लेके आओ। और तो काहे गुस्साई जात हूँ। रचका हंस देना। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। रुको जरा, सबर करो। करेजा हो, इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? हम तो उसे बहुत प्यार करी थे। तू देखू एक दिन तो हम भगाई के दुनिया से बहुत दूर ले चला। लेकिन करेजा, अरे कहना क्या चाहते हो? हमारा बुढ़वा इतने आसानी से शादी न हो दे। अबे साले, एक बात हम तय कर लिए, चाहिए हमारा बुढ़वा यह दुनिया से निपट जाए। मत सारे करके 15 बीघा खेत